फैक्ट्स नंबर 1, जिन भी लड़कियों का IQ ज़्यादा होता है उन्हें लड़का ढूंढने में ज़्यादा कठिनाई होती है। फैक्ट्स नंबर 2, वैज्ञानिक के अनुसार जो भी व्यक्ति ज़्यादा समय तक सूरज की रोशनी में बिताता है वह ज़्यादा खुश रहता है। फैक्ट्स नंबर 3, हमारे शरीर में मौजूद कोशिकाएं हमारे दिमाग में चलने वाले सभी बातों पर प्रतिक्रिया करती है, इसलिए अगर हम ज़्यादा बुरा या गलत सोचते हैं तो हमारा शरीर बीमार पड़ जाता है। फैक्ट्स नंबर 4, जब आप ज़्यादा अच्छे कपड़े पहनते हो तो आप खुद को ज़्यादा कॉन्फिडेंस महसूस करते हैं। फैक्ट्स नंबर 5, लगभग 90% लोग जिन बातों को बोल नहीं पाते हैं उन्हें मैसेज लिखकर भेजना पसंद करते हैं।